गाइस, मेरा नाम है अलीहुर, मेरे साथ है मेरा कज़न आर्यन। तीसरा दिन है और हम इसी खुशी में अपना 1 to 5 2005 मॉडल निकाला है हमने। हम आपको इसकी राइड दिखाएंगे, इसके साउंड टेस्ट करवाएंगे। चलें जी। ऐसे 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 चलेगा। ये मेरा पूरा खींच ले। Do not try. छोटी कॉलोनी है, इसलिए यहाँ पे हम सिर्फ टॉप स्पीड 50 या 60 तक जाते हैं। ये अच्छे पे ही चला जाता है 60 पे 100 पे 100 पे। आवाज चेक कैसी है गाइस, कमेंट में बताना कि आपको आवाज कैसी लग रही है। कैसी लगी आपको आवाज? ओरिजिनल इसका साइलेंसर है यूरो 2 स्पेक का। अभी आपको ये तीसरा गियर है, ये अब सर पे चढ़ी हुई है और अब हम आपको चौथे गियर मोती के घर पे लेके चलते हैं। चलो मोती के घर चले, हमारा एक दोस्त है उसका नाम मोती, हम उसके घर जा रहे हैं। गाइस, उम्मीद होगी कि आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। साउंड कैसी थी बताना, हमारी बाइक की आवाज़, लुक्स ओवरऑल कैसी है बताएं। गाइस कमेंट करना, सब्सक्राइब भी करें। बाय।